हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल गायत्री ऑफिशियल में। आपका सीआईएसएफ पीएसआई स्टेनो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2022 देखिए स्किल टेस्ट के लिए टेंटेटिव डेट सीआईएसएफ की साइट पर अपडेट हो गया है। 10 जनवरी से स्किल टेस्ट का टेंटेटिव डेट बताया जा रहा है और आज आप लोगों का रिजल्ट भी अपडेट हो गया है। रिजल्ट कहाँ से देखना है? तो लॉगिन आईडी से आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। अब रिजल्ट में आप क्वालिफाई हैं या नहीं हैं, उसके साथ ही मार्क्स भी बताए गए हैं, कट ऑफ मार्क्स। तो देखिए कट ऑफ काफ़ी हाई रही है। यदि हम बात करें कि एसआई स्टेनो का, तो ये कट ऑफ मार्क्स रहा है मेल यूआर 83, फीमेल का 81, और ये एलडीसी जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए है। ईडब्ल्यूएस भी 83 और 81 है, ओबीसी भी 83 81 है, एससी भी 83 81 है, और एसटी 74 68.009। एक्स सर्विसमैन का 35.12 यानी कि जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है वो उस पे रहा है। ऐसा ही हम देख लेते हैं हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का। तो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का यदि बात करते हैं तो कट ऑफ के कंपैरिजन में थोड़ा सा डाउन आया है। यहाँ पर आप देख रहे हैं यूआर, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी मेल फीमेल सिर्फ एक नंबर का फर्क पड़ा है, बाकी बराबर है। और एससी का भी 81 और 80 है, और एसटी का 72 72, और एक्स सर्विसमैन के लिए 35। तो अगले चरण की तैयारी आप लोगों की चल रही होगी। आशा करते हैं अच्छी तैयारी आप कर रहे हैं, और अभी जो बचा हुआ समय है उसमें तैयारी को और बढ़ा दीजिए। जो टाइम की यदि हम बात करते हैं तो देखिए नवंबर में जो 2019 वाली भर्ती है उसका स्किल टेस्ट हुआ था, और उसके बाद दिसंबर में उनकी मेडिकल हो गई। यानी कि 9 दिसंबर, 9 नहीं 8 को फाइनल उनको, जो कैंडिडेट मेडिकल फिट हो गए उनको ज्वाइनिंग लेटर दे दिया। तो आप लोगों को भी इतना ही समय मिलेगा, आपको ज़्यादा समय नहीं मिलने वाला। बने रहिए चैनल के साथ। और जो कैंडिडेट क्वालिफाई हो गए हैं उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। जो क्वालिफाई नहीं हुए हैं उनको हताश होने की जरूरत नहीं है, आगे और भी आपको मौका मिलेगा, उसके लिए तैयारी करें। जय हिंद।